दोस्तों यह राजकुमारी एक राजा की बेटी है और यह इतना सुंदर है कि जब भी यह महल में टहलने के लिए जाती है तो महल की सभी नौकर इसे देखते ही रह जाते हैं। इसीलिए यह राजकुमारी अपने मुंह पर कई तरह के मास्क लगा लेती है ताकि इसे पहचान न ले कोई। लेकिन आओ दोस्तों, आज राजकुमारी के चेहरा को देखेंगे आखिर ये दिखती कैसी है। दोस्तों ये लास्ट वाला मास्क है जिसे हम हटाने वाले हैं, लेकिन इनका चेहरा देखने से पहले माँ के लिए तो हर कोई लाइक करता है। आज देखते हैं पापा के लिए कौन कौन लाइक एंड सब्सक्राइब करता है। और हाँ, कॉमेंट में आई लव यू पापा जरूर लिखना। और दोस्तों ये रहा राजकुमारी का चेहरा।